दोस्तों स्वागत है आपका द एग्ज़ाम पोर्टल में। अभी एक मैथ का वीडियो डाला था। ड्यूटी आवर में हूँ, मैथ का वीडियो लैपटॉप से मोबाइल में निकाला था, फिर उसको डाला। पता नहीं उसमें क्या साउंड का बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं, तो उस वीडियो को भी हटा दे रहे हैं। अभी तो मैं चुनाव ड्यूटी सॉरी एग्ज़ाम ड्यूटी में हूँ, और उसके बाद एक दो और केस है, तो गश्ती वगैरह में गड्डी में ही घूम रहे हैं। तो अब शाम में जाएंगे तो फिर से उस वीडियो को एडिट किया जाएगा, फिर देखा जाएगा कि क्या है। तब तक आप लोग उसमें जो टॉपिक है ना, उसका डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। उस टॉपिक को आप लोग उस टॉपिक को कवर कर लीजिए। अभी साउंड आ रहा होगा गड्डी का, तो देखिए दिखाता हूँ रोड पे। कभी माइक का प्रॉब्लम, कभी रूम का इको प्रॉब्लम, कभी बोर्ड नहीं प्रॉब्लम, कभी लाइट प्रॉब्लम, और अभी डाले तो साउंड का ही इशू हो गया है। कोई बात नहीं है, करेंगे, लगे रहेंगे जब तक कुछ ना कुछ बढ़िया नहीं हो जाता है। समस्याएं तो खैर आती रहती हैं, लेकिन ये इसमें डेटा बढ़ा जाता है। इतना वीडियो शूट 15-7 मिनट का वीडियो था, 2 GB खर्च हुआ था। फिर से री-अपलोड करना होगा, और फिर से देखते हैं कहाँ उसको एडिटिंग करना है। पढ़ाई करते रहिए, वही एक आपके लिए अंतिम हथियार है। साउंड भी आ रहा होगा रोड पे तो हवा भी चल रहा है ना। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद।